अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है अथर और जो आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है वो इस हवाले से है कि सेम पेयर के ब्रीडिंग पेयर के सेम पेयर के बच्चों को आपस में जोड़ लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। इस हवाले से मैं बिल्कुल डिटेल में बात करूँगा। बहुत ज़्यादा ये लंबा टॉपिक है और मेरी कोशिश ये होगी कि एक एक छोटे छोटे पॉइंट को जो है वो कवर कर सकूँ, ताकि आप दोस्तों के जो हैं वो सवालात बहुत ज़्यादा हैं इस चीज़ के बारे में। तो सेम पेयर के हवाले से मैं आप दोस्तों को बताऊं, लेकिन इसके बारे में लेट मैं इस वजह से हुआ हूँ कि मैंने कुछ 8 पेयर जो हैं वो सेम पेयर के लगाए। मेरी ख्वाहिश थी कि मैं आप दोस्तों को जो है वो रिज़ल्ट दिखाऊं कि सेम पेयर का रिज़ल्ट क्या आता है, इसके बैड सीन ज़्यादा हैं या गुड पॉइंट ज़्यादा हैं। तो मैंने कोशिश करी है कि आप दोस्तों को जो है सब रिज़ल्ट दिखाऊं क्या होता है। अच्छा, सेम पेयर और सेम कलर ये दोनों में फ़र्क है। सेम कलर के आप पेयर लगा सकते हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन सेम माँ बाप के बच्चे जो होते हैं, असल मकसद हमारा ये है कि एक पेयर के दो जो बच्चे या चार बच्चे निकलते हैं, उन बच्चों का जो है वो आपस में जोड़ लगाना सही है या गलत है। अगर गलत है तो क्यों है, और अगर सही है तो क्यों है। इसको मैं बिल्कुल डिटेल में मैंने पूरी वीडियो बना रहा हूँ ये आप दोस्तों के लिए। और सबसे मेन चीज़ ये है कि मैं सेम पेयर के कुछ जोड़े लगाएं और उसका मैं आपको दोस्तों को रिज़ल्ट दिखाऊंगा कि मेरे पास सेम पेयर के क्या रिज़ल्ट आया है। मैं अगर आप मेरी बात माने या कहें या मैं कहूँ इन अल्फाजों में कि सेम पेयर का जोड़ लगाना नुकसानात ज़्यादा हैं, फ़ायदे बहुत कम हैं। जो फ़ायदे हैं वो एक फार्मिंग के हवाले से हैं, सीखने से आपको आएंगे, लेकिन इसमें थोड़ा टाइम जो है वो आपका ज़ाया होता है। तो पहले मैं सबसे पहले चलूँ कि नुकसानात क्या हैं बजरी के सेम पेयर में। हम ये सिर्फ बात कर रहे हैं बजरी की इस वक्त। सेम पेयर के अंदर बजरी के जोड़े लगाने से बहुत ज़्यादा नुकसानात हैं। उसमें यह होता है कि जिस तरह से आप म्यूटेशंस बनाते हैं नई ब्लड लाइन जिसे आप खेलते हैं, जिसे कहा जाता है कि ब्लड लाइन से हम पेयरिंग कर रहे हैं या ब्लड लाइन से कोई एक्स वाई जेड कोई भी म्यूटेशंस हम नई बना रहे हैं, क्रिएट कर रहे हैं, तो सेम यही चक्कर होता है। सेम पेयर के ब्रीडिंग कराने में ब्लड लाइन का बहुत बड़ा इशू आता है। मेरी कोशिश होगी कि मैं आपको आसान अल्फाजों में समझा सकूं कि क्या इशू आते हैं। होता यह है कि मैं आपको आसान अल्फाजों में ये किस तरह से समझाऊं कि फ़र्ज़ करें कि एक पेयर है, उस पेयर के बज़ाहिर बिल्कुल हेल्दी है, दिखने में बिल्कुल ठीक है, लेकिन हमें नहीं पता होता उस पेयर के अंदर क्या बीमारियां हैं, उसकी ब्लड लाइन में क्या बीमारियां हैं। एक्स वाई जेड एक पेयर है येलो कलर का, एक्स वाई जेड कुछ भी हो पेयर, आप वो कर लें। उस पेयर ने बच्चे दिए, 4 बच्चे निकाले, हमें नहीं पता कि उस पेयर के अंदर, उस मेल के अंदर और फीमेल की ब्लड लाइन में क्या बीमारी हैं, या फैमिली बीमारी जिसको आप कहा जाते हैं। फैमिली बीमारियां क्या क्या हैं उस पेयर के अंदर। उस पेयर के अंदर हमने लगाया वो, और उसके बच्चे निकले 4 या 8 6 जो भी एक्स वाई जेड, और उन पेयर का हमने आपस में जो है वो पेयरिंग कर दी। पेयरिंग में आपने फ़र्ज करेंगे नर मादी के अंदर कोई बीमारी थी, जो बीमारी भी थी उसकी ब्लड लाइन के अंदर वो मल्टीप्लाई होकर बच्चों में आती है। अच्छा, सिर्फ बीमारियां नहीं, गुड पॉइंट्स भी आगे जाते हैं, ठीक है। और जो स्प्लिट बनते हैं वो ब्लड लाइन की वजह से होते हैं। नर मादी के अंदर फ़र्ज करें एक्स वाई जेड, कोई भी एक बीमारी थी, वो मादी में भी थी और नर में भी थी, वो मल्टीप्लाई हुई और नर के अंदर आई। तो बच्चों के अंदर वो बीमारी जो है वो मल्टीप्लाई डबल हो गई है। अब उनके जो बच्चे अब आपस में पेयर लगाएंगे, तो वो जब आपस में पेयर होंगी तो वो उसमें मल्टीप्लाई और बीमारी हो जाती है, तो वो बीमारी जो है वो इम्पोज हो जाएगी। अब बज़ाहिर है वो पेयर के अंदर हमारे पास नज़र नहीं आई, ना उनके बच्चों में नज़र आई, लेकिन जो थर्ड जनरेशन होगी, उनके जो बच्चे होंगे, वो जो है वो बीमारी का बाइस बनेगी और वो बहुत आपको अम्बोज होकर आपके सामने आ जाएंगे। इस तरह से पेयर ख़राब होते हैं। अच्छा, ये मैंने आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में ये कोशिश की कि मैं आपको बता दूं कि ब्लड लाइन से जो है बीमारियां, ये फैमिली बीमारियां जो होती हैं, फैमिली बीमारी जो है वो मल्टीप्लाई होती है। अच्छा, फैमिली बीमारी के कुछ गुड पॉइंट भी होते हैं, जैसे कलरिंग का होता है, साजिंग का होता है, म्यूटेशन जो बनती हैं वो कलरिंग ब्लड लाइन से ही बनती हैं। तो ब्लड लाइन में सिर्फ ये चीज़ें नहीं आती हैं, बीमारियां भी इंक्लूड होती हैं, और ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती हैं हमारे बिजनेस के ऊपर और फार्मिंग के हवाले से। इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, ब्लड लाइन को फार्मिंग के अंदर बहुत ज़्यादा जो है वो अहमियत हासिल है, इस वजह से क्योंकि हम सारे काम जो है वो ब्लड लाइन से कर रहे होते हैं। तो ब्लड लाइन में बीमारियां जो मुंतकिल होती हैं वो सेम पेयर से डबल हो जाती हैं, इंक्लूड हो जाती हैं, एक दूसरे पेयर के ज़्यादा हो जाती हैं। एक पेयर में जो बीमारी थी बाज़ाहिर ना दिखती है, और जब वो पेयरिंग हम बच्चों की करते हैं उस पेयर में डबल होती है, और उन बच्चों को जब आपस में पेयरिंग कर देते हैं तो वो और मल्टीप्लाई बीमारियाँ हो जाती हैं। इसलिए कहा जाता है कि सेम पेयर के बच्चे ना लगाएं, ठीक है। अच्छा, जैसे कि सबसे ज़्यादा मैं बीमारियों का आपको बता दूं कि बीमारियां होती क्या हैं। जैसे कि कॉमन बीमारी सबसे ज़्यादा जो है वो पड़ झड़ने की बीमारी होती है। अच्छा, मैं सिर्फ अभी इस वक्त बात कर रहा हूँ सेम पेयर की। बीमारियां जो मैं आपको सबको बताऊंगा, ये रीज़न ये भी होता है और दूसरे रीज़न भी हो सकते हैं, ठीक है। मेन वजह यही होती है सेम पेयरिंग की, लेकिन दूसरे रीज़न भी हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं है सिर्फ यही वजह हो, क्योंकि मेरा टॉपिक सिर्फ आज इसके हवाले से है, तो मैं ये सारी चीज़ें कवर कर रहा हूँ। सबसे ज़्यादा जो होता है वो
पर झड़ने का सबसे ज़्यादा होता है। अगर आपके पास 5 बच्चे निकल रहे हैं तो अगर सेम पे 90% ऐसा होता है कि 5 के 5 बच्चों के जो है वो पर झड़ जाएंगे। उसके बाद कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बज़ाहिर ठीक होते हैं, लेकिन वो अंदर से जो है वो बहुत ज़्यादा वीकनेस होते हैं, हेल्थ जैसा ठीक नहीं होते, उनको बीमारियां बहुत जल्दी इफेक्ट करती हैं। जैसे कुछ पेयर ऐसे होते हैं, आपने डाले होंगे दोस्त, कहते हैं कि बहुत सारे पेयर थे, कुछ पेयर मैंने बिल्कुल ठीक रहे और कुछ को बहुत जल्दी नजर लग के बीमार हो गए। तो उनके अंदर वो सलाहियत नहीं होती है, उनकी पावर जो होती है, उनकी हेल्थ जो होती है, उनके अंदर से वो बज़ाहिर ऊपर से ठीक होते हैं लेकिन अंदर से जितने स्ट्रांग नहीं होते, उनकी हेल्थ इतनी अच्छी नहीं होती। उनको छोटा सा मौसम भी जो है वो ज़्यादा इफेक्ट करता है, हल्का सा मौसम की चेंजिंग से वो बीमार होके और एक्सपायर हो जाते हैं। और कुछ पेयर के अंदर ये क्वालिटीज़ होती हैं, जितना भी मौसम जितना भी ख़राब हो, लेकिन वो बर्दाश्त करते हैं और वो सरवाइव कर जाते हैं। कुछ पेयर ऐसे होते हैं बच्चे कुलिया के अंदर, ये बहुत ज़्यादा एक कॉमन बीमारी है सेम पेयर की, कि कुलिया के अंदर ही रहते हैं, लेकिन उनका आपने देखा होगा ना, उनका सर बड़ा होता है ना उनका जिस्म, सिर्फ पर बड़े रहते हैं और वो बहुत छोटे से सूखे से रह जाते हैं, और वो कुलिया से बाहर निकलने से पहले ही 3-4 हफ्ते में जो है वो एक्सपायर हो जाते हैं। लेकिन वो पेयर जब बच्चे अंडों से निकलते हैं बिल्कुल दिखने में ठीक होते हैं, लेकिन जैसी उनकी ग्रोथ एज बढ़ती है तो वो बिल्कुल सूखे से रह जाते हैं और एक्सपायर हो जाते हैं। दो बीमारी जो कि एक पंच चढ़ने की, एक सूखे रखने की। अच्छा, एक पर ऐसा होता है कि वो बिल्कुल ठीक होते हैं, बड़े होकर बाहर आ जाते हैं, लेकिन वो उड़ नहीं पाते, उनके पर टेढ़े होते हैं और पैर टेढ़े होते हैं, जिसम उनका छोटा सा होता है जिसको कहा जाता है। इस तरह के पेयर होते हैं, ये सेम पेयर होते हैं। कुछ पेयर ऐसे होते हैं जिनको बचपन से लेकर नज़ला रहता है और वो नज़ले के अंदर ही हमेशा रहते हैं, ये भी सेम पेयर का एक मसला होता है। कुछ पेयर का साइज़ जो है वो बहुत छोटा रहता है, दिखने में बिल्कुल ठीक होते हैं, लेकिन वो साइज़ जो है उनका वो छोटा होता है, उसके अंदर कोई बीमारी नहीं रहती, सिर्फ एक साइज़ छोटा होने का होता है। कुछ पेयर ऐसे होते हैं जो हर वक्त जिनकी धुम जो है वो बाहर निकलते हैं, कुलिया के अंदर तो ठीक होते हैं, जैसे बाहर आते हैं उनकी धुम और मेन कलियाँ जो फ्लाइंग पर जो होते हैं जिससे उड़ते हैं वो पर झड़ जाते हैं उनके, और दुम उनके झड़ जाती है, और हल्का सा आप हाथ में पकड़ते हैं उनके पर झड़ने लगते हैं। ये भी एक कैल्शियम की कमी तो लेकिन होती है, लेकिन ये माँ बाप से ही मुंतकिल होती है और उनके पर झड़ने लगते हैं। कुछ पेयर ऐसे होते हैं जो कहीं कहीं से गंजे होते हैं, ये भी पूरे गंजे नहीं होते, कहीं कहीं से। कुछ पेयर ऐसे होते हैं जो बिल्कुल ही गंजे होते हैं, जड़ से उनके पर ही नहीं आते, ना उनके फ्लाइंग पर आते हैं, ना धुम आती है, ना परों पे उस पर आते हैं। अच्छा, कुछ पेयर ऐसे होते हैं जो कुछ टाइम तो ख़राब रहते हैं, उनके पर नहीं आते, लेकिन बाद में वो ठीक हो जाते हैं, वो अलग एक इशू होता है, कुलिया के अंदर हो सकता है वो कुल इशू। अच्छा, ऐसे बहुत सारे इशू हैं। कुछ बर्ड्स हमेशा जो है वो नज़ला निकलता रहता है और वो मुंह खोलते रहते हैं, खांसी रहती है, खांसते रहते हैं, तो ये सारी जो है वो ब्लड लाइन का इशू होता है। ब्लड लाइन के अंदर जो फैमिली बीमारीज होती हैं, सेम पेयर लगाने से जो है फैमिली बीमारी जो है वो एक पेयर के अंदर है तो वो मल्टीप्लाई होती है। जैसे मेल में कुछ बीमारी थी और फीमेल में भी, फर्ज करें मेल और फीमेल में जो है वो बीमारी थी नज़ले की, बज़ाहिर नहीं थी लेकिन उसके ब्लड लाइन के अंदर थी, तो वो मल्टीप्लाई होगी और बच्चों के अंदर वो डबल हो जाएगी और बच्चों के अंदर इम्बोज हो जाएगी, साफ आपको नजर आएगी। सेम पेयर की बात करूँ, और हाँ, अगर उन बच्चों में नहीं आई तो जब उन बच्चों के आप सेम पेयरिंग करेंगे, अलग भी करेंगे, तो वो बीमारी उनमें भी रहेगी और उनके बाद वो बच्चों में जो है वो आगे चलेगी। ऐसा होता है कभी कभार कि हमने सेम पेयर किया, उसके बच्चे ठीक थे और उनके बच्चे हमने आपस में लगाए या कहीं और लगाए, लेकिन उनकी ब्लड लाइन उससे ऊपर से आ रही थी, तो आगे हम आके उनके वो बच्चे जो हैं वो हमें हमेशा तंग करते रहेंगे, ब्लड लाइन खराब होती रहेगी। इसका मैंने 8 पेयर लगाए, सेम पेयर सेम कलर के हिसाब से। आप दोस्तों को पता होगा, मैं इन दोस्तों की तरफ चलता हूँ और उसकी तरफ चलता हूँ, उसको आपको सारे इसका दिखाता हूँ क्या मेरे पास रिपोर्ट रही। अच्छा, सिर्फ बुराइयाँ नहीं होती हैं, अच्छाइयाँ भी बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन उसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। गुड पॉइंट्स भी होते हैं और बैड पॉइंट्स भी होते हैं इसके अंदर, ब्लड लाइन के अंदर। ये आपको चूज़ करना पड़ता है और आपको देखना पड़ता है। मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल से आगे की वीडियो बनाई है, ये पार्ट मैंने 2 हिस्सों में बनाया। ये मैंने पहले बना लिया था सेकंड वाला, और अब जो है ये बाद वाला मैं बना रहा हूँ। तो ये उसमें आपको बहुत डिटेल में मैंने पेयर का आपको दिखा दिया। अच्छा, बीमारी अगर ना आए तो क्या करना है और बीमारी आए तो क्या करना है, ये सारी चीज़ें जो है मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में जो है अगली वीडियो में, इसी वीडियो के आखिर में जो है वो मैंने कर दिया है। तो आप वीडियो पूरी देखिएगा, एक चीज़ मैं आपको इसमें कवर कर रहा हूँ और इंशाल्लाह आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। तो है ये, इसका फ़ायदे क्या है। आप फ़र्ज़ करें, मैं आपको फ़ायदे इसका बताऊँ तो मैं इसमें आपको थोड़ा सा नज़र नहीं आ रहा, मैं इसे उस जगह पे लेके जा रहा हूँ। फ़ायदे इसके ये होते हैं आप फ़र्ज़ करें इस नर के अंदर कुछ क्वालिटियाँ ऐसी हैं जिसके कलर बहुत अच्छे देता है, और इसकी मादी के अंदर भी जाहिर सी बात है क्वालिटियाँ बहुत इसके डीएनए में शामिल हुई हैं, इसके कलर और साइज़ बहुत एक्स्ट्रा होता है। आप इस बच्चे का साइज़ देख रहे होंगे, नर के बराबर साइज़ है और ये बच्चा अभी निकला हुआ है। बहुत बड़े साइज़ के ये बच्चे हैं, मादी से बड़े साइज़ के बच्चे हैं ये, मादी का जो साइज़ है उससे बड़े बच्चे हैं। तो ये बच्चे क्यों इस तरह से आए,
इनकी वजह यही है कि इसके डीएनए में जो है वो साइजिंग का इशू रेशो ज़्यादा होगा। तो जब मादी के अंदर भी वो रेशो ज़्यादा था और नर के अंदर भी ज़्यादा था, तो जाहिर सी बात है बच्चों का साइज़ बड़ा होता है। डाइट की भी ये बात होती है, और कुछ आपने देखा होंगे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी साइज़ के बच्चे निकल जाते हैं। कुछ के कलर बहुत खूबसूरत होते हैं। बेशक दोनों नर और मादी ग्रीन होगा, नर भी ग्रीन मादी भी ग्रीन, ये स्प्लिट कहलाते हैं। आप स्प्लिट पे जाएंगे, लेकिन ये बात वही आ रही है डीएनए वाली बात कि इनके जो है वो बैक जो है फैमिली जो है फैमिलीज़ के अंदर जो बीमारियां हैं वो उसको फॉलो करते हैं। जो इनकी खूबियां होती हैं फैमिलीज़ के अंदर वो आगे नस्लों में चलती हैं। तो यही चीज़ें होती हैं पड़ झड़ने की वजह और आपस में जोड़े लगाने की। देखिए, जोड़े लगाने के नुकसान भी हैं और फ़ायदे भी हैं। आप एक्सपेरिमेंट करें अगर आपको नुकसान आता हो तो आप उस जोड़े को तोड़ दें, और आपको उसके फ़ायदे नज़र आए तो उस जोड़े को आप लगा रहें दें और उसके बच्चों को भी आगे लगाएं। जैसे कि ये एक पेयर है, इसके मुझे नुकसानात कुछ भी नज़र नहीं आए। मैंने 6 पेयर लगाए, 6 में से 5 पेयर के कोई नुकसानात नज़र नहीं आए मुझे फर्स्ट ब्रीडिंग में। ये देखें, एक पेयर ये रहा, इसके बच्चे माशाल्लाह से बहुत हेल्दी, साइज़ बहुत बड़ा। सेकंड ये पेयर है, इसका तो बहुत ही आउट क्लास रिजल्ट आया है। 6 के 5 बच्चे निकाले इसने फर्स्ट ब्रीडिंग में और पाँचों के पाँचें अच्छे निकाले हैं। अच्छा, एक ब्रीडिंग के बाद बच्चे ज़्यादा निकालने की वजह भी फैमिली से ही चल रही होती है। जो अगर मादी आपके पास बच्चे ज़्यादा निकालती है तो उसके बच्चे भी आपके पास एक्स्ट्रा जब ब्रीड करेंगे तो उसके भी बच्चे बहुत ज़्यादा आएंगे। जैसे कि एक मादी मेरे पास 9 बच्चे अंडे देती है तो उसके बच्चे भी मेरे पास 9 अंडे देते हैं। अब ये एक मेरा पेयर है, इसके मैंने पूरी कॉलोनी बनानी है, इसके बच्चे मैं सेल नहीं कर रहा, इसकी पूरी एक कॉलोनी बनानी है। सेम नर है, सेम कलर का मादी है, 5 बच्चे से फर्स्ट टाइम निकालें, सेकेंड टाइम में इंशाल्लाह ज़्यादा निकालेगी। क्योंकि इसकी जो है बैक लाइन जो चल रही है वो मादी 7 से 8 अंडे देती थी। इस एक पेयर से मैं इंशाल्लाह पूरी कॉलोनी बनाऊंगा, आप दोस्तों के सामने ही है। फर्स्ट ब्रीड है इसकी, उसके बाद जो बच्चा चलता जाएगा वो चलता जाएगा। ठीक है, एक ये पेयर इसका सक्सेसफुल हुआ, इसके रिजल्ट बहुत अच्छा आया, हेल्दी बच्चे। सेकंड ये पेयर, इसका भी बहुत अच्छा रिजल्ट रहा। उसके बाद एक ये पेयर है, सेम कलर का पेयर है, इसने 2 बच्चे जो है येलो निकाले और 2 बच्चे जो है वो ग्रीन निकाले, 4 बच्चे निकाले। उसके बाद एक ये पेयर है, इस पेयर के 2 बच्चे तो बिल्कुल सही हैं और एक बच्चा जो है वो हल्का सा कमज़ोर है, तो थोड़ा सा इसके अंदर इफेक्ट आया है। ये सेम पेयर है, सेम ही जोड़े का बच्चे निकले में, और ये इसमें थोड़ा सा मेरे को इशू आया है। ये फर्स्ट ब्रीडिंग के बाद मादी जो है वो थोड़ी सी कमज़ोर हो गई है, मादी की आँख में हल्का सा जाल आ गया है, लेकिन इसका रिजल्ट कुछ और भी हो सकता है। ठीक है, फर्स्ट ब्रीड में जो है मेरे पास सही रिजल्ट आया, सिर्फ इसका एक बच्चा मुझे हल्का सा कमज़ोर लग रहा है। वो ज़रूरी नहीं है कि इसकी फैमिली बीमारी हो सकता है वो बच्चे के अंदर कुलिया के अंदर हो। फर्स्ट टाइम में आप इसको बिल्कुल भी, अगर आपके चारों बच्चे ख़राब हैं तो आप इसको बिल्कुल एक्सेप्ट कर सकते हैं कि हाँ ये फैमिली की बीमारी है, इसको आपको जोड़ा तोड़ना पड़ेगा। अगर हाँ 3 बच्चे सही हैं और एक बच्चा बीमार है तो आपको सेकंड ब्रीड लेनी होगी। सेकंड ब्रीड में आपको देखना होगा कि दोबारा वही बीमारी आती है या नहीं। अगर वो बीमारी नहीं आती तो वो मौसम की बीमारी हो सकती है, कुलिया के अंदर कोई बीमारी हो सकती है, या मौसम की कोई बीमारी, या कोई वायरल ऐसा चल रहा हो उसकी बीमारी हो सकती है। तो आप उसको क्लेम नहीं कर सकते कि जोड़ा ख़राब है। ठीक है, अगर 3 बच्चे सही हैं और एक बच्चा ख़राब हुआ है तो वो ज़रूरी नहीं है कि वो फैमिली बीमारी है इनकी। ठीक, तो आप उस जोड़े को लगा रहने दें। 3 बच्चे अगर अच्छे निकले या 4-5 बच्चे अच्छे निकले तो आप उस जोड़े को लगा रहने दें। अगर एक बच्चा ख़राब है तो नेक्स्ट ब्रीड में देखें। अगर नेक्स्ट ब्रीड में दोबारा वो बच्चा ख़राब हो रहा है, 2 बच्चे या एक बच्चे से ज़्यादा ख़राब हो रहा है, तो फिर वो होगा कि वो फैमिली बीमारी है, तो आपको उस पेयर को तोड़ना होगा। ठीक है, उस पेयर को तोड़ के आप दूसरे पेयर को लगाएंगे, उसका नर मादी को चेंज कर देंगे। तो अच्छा, वो पेयर ख़राब नहीं होता, ज़रूरी नहीं है कि वो दूसरे नर के साथ हो तो वो बीमारी माइनस हो जाती है। हो सकता है उस नर के अंदर वो क्वालिटीज़ हों, उस फैमिली के अंदर उस नर की, कि जो इसके ऊपर उसकी बुराइयां जो हैं वो दब जाएं और क्वालिटियाँ जो हैं वो ज़्यादा हो जाएं, तो फिर वो बीमारी के चांसेस कम हो जाते हैं। ठीक है, इसमें सिर्फ एक बच्चा हुआ है तो उसका मैं आपको दिखा भी दिया, अच्छा हुआ मैंने आपको दिखा दिया। 5 का रिजल्ट बिल्कुल परफेक्ट आया है और एक का थोड़ा सा इशू आया था। और एक 8 जोड़े डाले थे, 2 बाद में डाले थे, उन्होंने अभी तक ब्रीड नहीं किया, और एक जोड़े जो है वो अंडे ख़राब कर दिए थे। ठीक है, 8 जोड़े में से जो है वो 2 ने ब्रीड नहीं किया था, वो मैंने बहुत बाद में डाले थे। एक जोड़े ने अंडे ख़राब कर दिए थे और 5 का रिजल्ट आ गया है। अच्छा, रिजल्ट अगर ओवरऑल देखा जाए तो 5 के 5 का ठीक है अभी तक के लिए हिसाब से, क्योंकि एक का जो है वो आप एक से, अगर आपके 3 अगर बिल्कुल ठीक है और एक बच्चा ख़राब है तो आप ये नहीं कह सकते कि इस नर की जो है वो फैमिली में जो है ये कोई बीमारी है। ठीक है, तो अब इसकी मैं नेक्स्ट ब्रीड लूँगा और नेक्स्ट ब्रीड के बाद फाइनल करूँगा कि ये बीमारी है भी, या इस पेयर की बीमारी है, फैमिली बीमारी है, या सिर्फ मौसम की बीमारी है। ठीक है, ये आपको मैंने बहुत डिटेल में समझा दी ये बात, और इंशाल्लाह आपको ये समझ आ गई होगी। तो आप जो है वो अपने सेम पेयर के आप ब्रीड ले सकते हैं, आप ब्रीड लें। और अच्छा, कुछ ऐसा होता है कि कुछ मादियाँ जो है वो 8-9 बच्चे निकालती हैं, 7-8-9 बच्चे। वैसे एवरेज जो कॉमनली होती है मादी 6 अंडे देती है, उससे कम भी देती है, 4 भी देती है, लेकिन कॉमन जो होती है वो 6 अंडों की होती है। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो होती है वो 7-8-9 अंडे, 11 अंडे भी देती है। मेरे पास 11 मादी एक अंडे देती है, उससे 11 बच्चे निकलते भी हैं माशाल्लाह से। ठीक है,
तो ये एक चीज़ हो गई। अच्छा, इस बच्चे का देखें आपका साइज़ मेरे पास और कलरिंग, ये डिपेंड करता है। अच्छा, एक होते हैं रूखे से उड़झड़े उड़झड़े से बच्चे होते हैं जिसके पास शाइनिंग नहीं होती है। आप मेरे पास जितने भी बर्ड देख रहे होंगे उनकी शाइनिंग आप देख रहे होंगे, आउट क्लास शाइनिंग। सारे पट्ठे जितने भी पट्ठे निकले हुए हैं, ये पट्ठा आप देख लें, किसी पट्ठे को भी आप देख लें, शाइनिंग परफेक्ट, बहुत आउट क्लास। ये भी पट्ठा है, ये थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि हल्का सा, असल में ये पर फुटा के बिठा हुआ है। ये बहुत हेल्दी बच्चा है, बहुत एक्स्ट्रा साइजिंग में मोटा, एक जिसे कहते हैं ना ताज़ा तंदुरुस्त, ये वो बच्चा है माशाल्लाह से। उसके अलावा आप ये सारे मेरे पेयर देख सकते हैं। तो ये अगर आप ट्राई करें, आपके पास अच्छा रिजल्ट आ रहा है तो आप उस पेयर को लगा रहने दें, और आपके पास पेयर बुरा आ रहा है तो आप उसका पेयर को तोड़ें। तोड़ने के बाद किसी और पे, अच्छा उसको सेल नहीं करना आपने, किसी और नर मादी उसकी चेंज कर दें, अलग ब्लड लाइन से किसी और से लगा दें, तो इंशाल्लाह जो है फिर आपके पास रिजल्ट अच्छा आएगा। अच्छा, इसके बाद कुछ वीडियो और बहुत सारी वीडियो है, मेरा लैपटॉप यार ख़राब हुआ है, तो मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा। वीडियो बहुत सारी बन गई हैं, बहुत सारी पेंडिंग में है, और थोड़ा ऑफिस के काम से थोड़ा सा बिजी था तो और इसी वजह से भी नहीं कर सका। बहरहाल अब वीडियो बहुत सारी हैं, बहुत सारे टॉपिक हैं। अच्छा, आप जिन दोस्तों के जो सवालात हों, व्हाट्सएप पे बहुत सारे दोस्तों के सवालात आते हैं, बहुत सारे उनके जवाब दे रहा हूँ, कभी नहीं। जैसे अच्छा होता ये कि यार रोज़ाना 100-200 नंबर आए हुए होते हैं अलग अलग, तो मैं जो किन दोस्तों ने सवाल किया होता है, तो किसी ने कोई रिक्वेस्ट की होती है यार मुझे ये बड्स ख़रीदना है, तो यार मैं किसी का भी नंबर सेव नहीं किया हुआ, वो अब 100 नंबर नीचे चले गया है, तो मैं उसको ढूंढता रहूँगा, मुझे नहीं मिलता। जिस दोस्त को मैं अगर सवाल का जवाब ना दे सकूँ तो प्लीज़ यार वो दोबारा मुझसे कांटेक्ट कर लिया करें। किसी ने दोस्त ने जैसे तस्वीर मांगी होती है, मुझे बर्ड्स की तस्वीर दे दें, मुझे ये बर्ड्स ख़रीदना है, तो अक्सर ऐसा ही हो रहा है आजकल कि मैं कहता हूँ कि कल सेंड करूँगा, और वो कल मैं उस नंबर को ढूंढता रहता हूँ तो मुझे नहीं मिलता। तो प्लीज़ वो दोबारा यार रिमाइंड मुझे करा दिया करें कि आपने मुझसे ये कहा था नेक्स्ट डे, तो मैं आपको तस्वीर सेंड कर दूंगा। बहुत सारे दोस्तों को बर्ड्स मैंने दे दिए हैं, बहुत सारे दोस्तों को मैंने डिलीवर कर दिए हैं, लेकिन जिन दोस्तों के नहीं किए उनके लिए सॉरी यार। के नंबर रीज़न ये है कि मैं आपको नंबर ढूंढ रहा होता हूँ, मज़ीद नंबर इतने सारे आते हैं, तो नाम भी ज़ाहिर से बता कितने दोस्त हैं उनको मैं नाम याद नहीं रख सकता, और डेली बेस पे बहुत सारे कॉन्टैक्ट आ रहे होते हैं, और आपका नंबर नीचे चले जाता है। अगर एक दिन का मैं कहता हूँ तो एक दिन में बहुत सारे, आप सोच नहीं सकते कितने सारे मेरे पास व्हाट्सएप पे मैसेज आए हुए होते हैं। तो अगर मैं आपको कहूँ कि मैं आपको तस्वीरें कल सेंड करूँगा, तो प्लीज़ यार आप जो है मुझे रिसेंट रिमाइंड करवा दिया करें कि यार आपने मुझे तस्वीरें ये सेंड करनी थी, और पूरी आप मुझे डिटेल बता दिया करें कि ये बात हुई तुम्हारी हुई थी। ओके, जिन दोस्तों को मेरे से बर्ड्स खरीदना हो, मैं ये सारे बर्ड्स, बहुत सारे हैं, लव बर्ड्स हैं इस वक्त मेरे पास, बजरी हैं, लोडिनो हैं, फेलो हैं, जो भी आप दोस्तों को लेना हो आप इनसे ले सकते हैं। ओके व्यूअर्स, उम्मीद है कि आपको मैंने बहुत डिटेल में ये वीडियो समझा दी है। आपके जो सवाल और मज़ीद हों आप मुझसे कर सकते हैं, और इसके अलावा जो मज़ीद सवाल आप करना चाहें तो वो भी मुझसे आप कर सकते हैं। ओके व्यूअर्स, अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।